अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हो आप सब। आज मैं एक नई रेमेडी के साथ हाजिर हूँ और ये रेमेडी कांसी और चेस्ट इन्फेक्शन से मुतल्लिक है। आज मैं आपको सर्दियों में होने वाली कांसी के मुतल्लिक बताऊंगी कि सर्दियों में जो बच्चे कांसी का शिकार हो जाते हैं और अमूमन मेजॉरिटी बच्चे नज़ला ज़ुकाम कांसी की वजह से बीमार रहते हैं, तो इस नई रेमेडी के साथ मैं हाजिर हूँ। ये वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। रेमेडी सर्दियों में होने वाली कांसी से मुतल्लिक है। जैसे कि आप जानते हो, सर्दी के मौसम में नज़ला ज़ुकाम और कांसी की बीमारी आम हो जाती है। ख़ुसूसन छोटे बच्चे मुतासर होते हैं। छोटे बच्चों को चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है और साथ साथ में कांसी भी शुरू हो जाती है। छोटे बच्चे कांसी की वजह से ना रात को उनको आराम आता है और ना दिन को उनको आराम आता है, और मजबूरन छोटे बच्चों को एंटीबायोटिक दवाइयाँ देकर ठीक करवाना पड़ता है। और ऐसी माएँ जिनके बच्चे सर्दियों में बीमार रहते हैं, कांसी होती है, चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, तो ये रेमेडी मैंने ख़ास तौर पर उनके लिए लाई हूँ। इसलिए वो माएँ जो अपने बच्चों की बीमारियों से परेशान हैं, इस रेमेडी को अप्लाई करें। 3 से 4 दिन में आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एक बिल्कुल आसान रेमेडी है और इसके बनाने पर ना तो आपका टाइम वेस्ट होगा और ना ही पैसे खर्च होंगे। वो बच्चे जो सर्दियों में नज़ला ज़ुकाम कांसी की वजह से बीमार रहते हैं और जिनको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है और बार बार उनको कांसी की वजह से मसला होता है, उन माओं से मेरी इल्तिजा है कि ये रेमेडी अपने बच्चों पर अप्लाई करें। 3 से 4 दिन में वाज़े फ़र्क आ जाएगा और उनके बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। एक अंडा लें, ये देखना नाज़रीन, ये मैंने ग्रीन टी बनाई है। 1 कप ग्रीन टी बना लें और इसकी जो एग यॉक है वो इसमें ऐड करें। ये देखें, मैंने सिर्फ एग यॉक इसमें से लिया है और इसमें ऐड किया है। ग्रीन टी में अंडे की जर्दी शामिल की है और वो मैंने मिक्स कर ली है। और ये एग वाइट जो है ना, वो मैंने छोड़ दिया है। एग वाइट को इसमें शामिल नहीं करना, सिर्फ अंडे की जर्दी जो है एग यॉक को इसमें मिक्स करना है और फिर ये मिक्स करके अपने बच्चे को पिलाना है। ये बड़े लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। बड़े जो ख़वातीन हज़रात हैं जिनको चेस्ट इन्फेक्शन और कांसी का मसला हो, वो सुबह शाम ये ड्रिंक पी सकते हैं। और जो छोटे बच्चे हैं 1 साल का 2 साल का, तो उन बच्चों को भी यही 1 कप दिन में वक्फे से पिलाते रहें। 3 से 4 दिन में आपका बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चेस्ट इन्फेक्शन और कांसी से उसको निजात मिल जाएगी और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उसको एंटीबायोटिक दवाइयाँ पिलाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। जी नाज़रीन, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।